हेलो गाइस, आज हम बताएंगे आपको Realme की वॉच, स्मार्ट वॉच के बारे में। देखो कितनी अच्छी वॉच है, कितना अच्छा लगता है। इसके ऐसे डब्बे में पैक हो जाती है। इसका डब्बा है येलो कलर का। ये इसमें फ़ीचर्स हैं, आप देख पा रहे हो तो इसमें ये फ़ीचर्स हैं बहुत सारे। सो ये इसका चार्जर होता है। मैं दिखाता हूँ ये कैसी चीज़ है। ये वॉच है, इसके अंदर ये बहुत अच्छी वॉच है, बहुत सुंदर। ये बहुत ही सुंदर वॉच है। इसके बच्चे इसमें सेंसर पीछे ग्रीन कलर सर है। तो वॉच देखिए, ये इसका चार्जर है। ये चार्ज होती है ऐसे, इसमें मैग्नेट है, इसको ऐसे रखेंगे और ये चार्ज होने लगती है ऐसे। ये ऑटो ले लेता है इस पर। देखिए इसका चार्जर में चार्जर ये चार्ज हो जाता है। ये बहुत सुंदर वॉच है। इसमें बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, तो आप इस लीजिए। इसकी कीमत है अभी 3499। जो फ्लिपकार्ट पर अमेज़ोन पर काफ़ी ऑफ़र चल रहा है, सो आप इसे खरीदिए। देखिए कितनी अच्छी वॉच है ये। मैं इसके बारे में बताऊंगा और आपको इसके बारे में आगे बताता हूँ कि क्या क्या कैसे कैसे काम करती है, क्या क्या फ़ीचर्स हैं इसमें और क्या क्या बेनिफिट्स है, कैसे इसमें हम अपना वॉलपेपर सेट कर सकते हैं, क्या क्या इसमें कर सकते हैं। तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और मैं आपके लिए इसमें नेक्स्ट वीडियो में लेकर आऊँगा कि इसके फीचर्स और ये कितनी सुंदर और कैसे काम करती है। थैंक यू सो मच गाइस।